हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं आप लोग के सामने फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिस पे हम लोग केन का एनिमेशन करेंगे। इसको मैंने ब्लेंडर के से डाउनलोड किया है। आप चाहो तो इसको अपने तरीके से बना भी सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का नया ट्यूटोरियल। सबसे पहले हम लोग एक कैन ले लेते हैं। इसको मैंने ब्लेंडर के से डाउनलोड किया है। उसके बाद हम लोग एक क्यूब ले लेते हैं। तो व्यू पोर्ट में जाके इसको वायर फ्रेम कर देते हैं। उसके बाद स्फीयर ले लेते हैं हम लोग। क्यूब ले लेते हैं। थोड़ा इस टाइप का सेट कर लेते हैं इसको। थोड़ा इस टाइप का। अब इसको हम लोग फिजिक्स फ्लूइड सिमुलेशन, इसको डोमेन, इसको दे देते हैं हम लोग फ्लो, रिपीट कर देते हैं। इसको इफेक्टर कर देते हैं। इसको 64 रेजोल्यूशन सेट कर देते हैं। और मैं इसको क्लिक कर देते हैं। ग्रेविटी को जीरो कर देते हैं। इसको बैक करके देख लेते हैं। थोड़ा बैक करके देखते हैं किस टाइप का हम लोग को रिजल्ट आता है। इसको हम लोग सेट कर लेते हैं। इसमें वाई के डायरेक्शन में इसको -20 सेट कर लेते हैं। अब इसको बैक करते हैं हम लोग। देख लेते हैं किस टाइप का यह बना है। ये काफ़ी स्पीड है, इसको थोड़ा स्लो कर लेते हैं हम लोग। यहाँ से इसे फ्री कर देते हैं। इसका टाइम स्केल इसको कम कर देते हैं। अब बैक करके देखते हैं हम लोग।
चलिए इसको प्ले करके देख लेते हैं हम लोग किस टाइप का बना है। ये देखिए, ये देखिए आप लोग, इसमें मैश को बेक कर लेते हैं। इसमें मैश बेक कर लेते हैं इसको भी। चलिए इसको प्ले करके देख लेते हैं। इसे टाइमिंग थोड़ा और कम कर लेते हैं, ज़्यादा स्पीड है। फिर से हम लोग मैश को भी बैक कर लेते हैं। इसे प्ले करके देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए कुछ इस टाइप का। इसमें रेजुलेशन को 128 कर दिए हैं। फिर से हम लोग इसको बैक करके देखते हैं। चलिए इसको प्ले करके देखते हैं। ये रहा हम लोग का बढ़िया सा, ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसका मैश को भी बैक कर लेते हैं हम लोग। अब इसको प्ले करके देख लेते हैं हम लोग। ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब हम लोग इसमें मटेरियल लगा देते हैं। इसके लिए हम लोग मटेरियल शेडिंग मोड में चले जाते हैं। स्मूथ कर लेते हैं इसको।
लगा देते हैं इसमें, ये कुछ इस टाइप का। IUR 1.33 कर देते हैं। अब बैकग्राउंड के लिए प्लेन ले देते हैं कुछ इस तरह के, और पीछे कर देते हैं इसको। और पीछे कर देते हैं। पहले कैमरा सेट कर लेते हैं। और बड़ा करें। इसमें मटेरियल लगाते हैं हम लोग, इसको थोड़ा ब्लैक कलर कर देते हैं। लाइट ले लेते हैं हम लोग, एरिया लाइट।
इसका हम लोग एक इमेज रेंडर लेते हैं। काफ़ी बढ़िया लग रही है, इसको मैं सेव कर लेता हूँ।
इस टाइप से हम लोग इसको बना सकते हैं। इसका मैं अब फाइनल रेंडर निकालूंगा। चलिए फाइनल रेंडर देखते हैं।